सो ये गाइस कैसे हो आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे से मुस्कुराते रहो। गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारे पास में आ चुका है एक लेटेस्ट पार्सल जो कि आ चुका है मिंत्रा की तरफ से, जिसमें गाइस हम लोगों ने परचेस किया हुआ है कलर चेंजिंग शूज। चलिए फटाफट से आपको इस शूज को निकाल के दिखाते हैं कैसा है ये शूज और कितने में मैंने इसको जो है बाई किया। तो गाइस वीडियो में ज़्यादा देर ना हो इसलिए हम लोग इसको जो है पहले से ही कट करके रखे हुए। चलिए फटाफट से निकाल के आपको जो है दिखा देते हैं। तो देख सकते हो पैकिंग कुछ इस तरीके से की गई है और यहाँ पर आपको जो है पैकिंग के अंदर इस तरीके से हमको जो मिल जाता है एक शूज़, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइस एशियन कंपनी की तरफ से आता है। और यहाँ पर हमको जो है एक इनवॉइस देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हमारे पास में इनवॉइस आ चुका है। तो इनवॉइस को हम लोग साइड करते हैं और उसको भी हम लोग पैकेट को भी साइड करते हैं और अभी बात करते हैं इस शूज़ के बारे में। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छा यहाँ पर जो है एशियन कंपनी की तरफ से यहाँ पर जो है पैकिंग दिया गया है, बट यहाँ पर जो है पैकिंग की क्वालिटी कुछ खास नहीं, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही यहाँ पर जो बुरे हाल में यहाँ पर जो है मेरे को रिसीव हुआ है। तो चलिए फटाफट से इसको निकालते हैं और निकालने के बाद गाइस देख सकते हो अंदर में काफ़ी अच्छी यहाँ पर जो है पैकिंग की गई है। पूरा प्रॉपर यहाँ पर जो है एशियन फुटवेयर का यहाँ पर जो है पैकिंग के साथ यहाँ पर जो है मेरे को शूज़ प्रोवाइड हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये व्हाइट कलर का शूज़ है। तो चलिए फटाफट से हम लोग जो इसको निकालते हैं और इस बॉक्स को कर देते हैं पहले साइड। तो अभी गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये है हमारे पास में एशियन कंपनी की तरफ से शूज़, जो कि एक कलर चेंजिंग शूज़। तो गाइस देख सकते हो ये पूरा एक वाइट शूज़ है, जहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छी इसकी जो है क्वालिटी है, प्रीमियम क्वालिटी है और लाइट वेट है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर जो है फ्लेक्सिबल यहाँ पर जो दिया गया है। और अगर सबसे खास बात इसकी बताऊँ तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये अभी नॉर्मल आपको जो है वाइट शूज़ लग रहा है। जब भी आप लोग इसको जो है पहनकर धूप में निकलोगे तो ये कलर चेंज यहाँ पर जो हो जाता है। जो ये पोजीशन आप लोग देख रहे हो ये पूरा का पूरा पिंक हो जाएगा दोनों साइड में, जहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और ये जितना भी आप लोग ये सब जितना भी पोजीशन देख रहे हो ये पूरा का पूरा स्काई कलर का ब्लू में हो जाएगा। तो गाइस मैं आपको स्क्रीन पे यहाँ पर आपको जो है वीडियो डाल देता हूँ, जैसे कि आप लोग देख सको कैसे यहाँ पर जो है कलर चेंज होता है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी क्वालिटी यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाती है एशियन कंपनी की तरफ से। साइजेस की बात करूँ तो देख सकते हो 10 नंबर का यहाँ पर जो साइजेस जो मैंने अपने लिए परचेस किया हुआ है। काफ़ी अच्छा मेरे को ये जो ये शूज़ देखने में लग रहा है, काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर इसका जो है क्वालिटी प्रोवाइड किया गया। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अंदर में भी मैं आपको दिखाऊँ तो पूरा का पूरा यहाँ पर जो एशियन की ब्रांडिंग दी गई है। कैजुअल फिट 10 नंबर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अंदर में दिया गया है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हो जाता है और यहाँ पर आप लोग पूरा प्रॉपर ब्रांडिंग देख सकते हो एशियन कंपनी की तरफ से। पीछे का स्ट्रक्चर आप लोग सारा कुछ देख सकते हो और इसमें यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो कि वीरेंद्र सहवाग का यहाँ पर जो सिग्नेचर किया गया एशियन कंपनी उनका यहाँ पर जो स्पॉन्सर है। तो पूरा का पूरा यहाँ पर जो डिटेल दिया गया। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो गाइस ये मैंने इसको जो है myntra.com से मंगाया हुआ है। ये आपको आराम से अंडर 800 के अंदर में आपको जो है आराम से देखने को मिल जाएगा। तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक होगा वो मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो कैसा लग रहा है आप लोगों को आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और जो भी लिंक होगा मैं यहाँ पर आपको जो इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दोनों यहाँ पर जो है आप लोग देख सकते हो शूज़ का क्वालिटी काफ़ी यहाँ पर जो है खास यहाँ पर जो हो जाता है। और इसमें आपको साइजेस की बात करूँ तो काफ़ी सारे साइजेस अवेलेबल यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाएंगे। लाइक आपका 6 नंबर 7 नंबर 8 9 10 11 तक यहाँ पर जो आपको साइजेस अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे। तो बेस्ट बाय लिंक मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। आपको ये शूज़ कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताना। सो गाइस आई होप कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट करके जरूर मुझे शेयर करें। और आगे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके हमारी छोटी सी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा जरूर बने। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।